तो हेलो दोस्तों, अगर आपको चीप रेट में एक्यूरेट पैलेट चाहिए वो भी इम्पोर्टेड, तो अपोलो मेड इन अर्जेंटीना के काफ़ी सारे पैलेट्स हमारे पास अवेलेबल हैं। तो अभी मैं आपको डोम्ड पैलेट दिखा रहा हूँ जो आप डियाब्लो शेप भी कह सकते हैं। दोस्तों ये चीप भी होते हैं एंड इनकी शेप की वजह से, डियाब्लो शेप की वजह से ये लॉन्ग रेंज में एक्यूरेट भी होते हैं। तो प्लिंकिंग के लिए या स्पोर्ट्स के लिए बेस्ट रहेंगे। बाय करने के लिए व्हाट्सएप करो या हमारी वेबसाइट पे जाओ। ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी कर दी जाएगी विद इन 7 डेज़। कैश ऑन डिलीवरी ऑल्सो अवेलेबल। एंड इनका वेट है 9 ग्रेन। मिडल वेट के ये पैलेट्स हैं 177 कैलिबर। थैंक्स फॉर वॉचिंग। एंड बहुत अच्छी क्वालिटी है, सारे पीस एक जैसे हैं, बिल्कुल भी कोई भी डैमेज नहीं है पैलेट्स पे। बहुत अच्छा क्वालिटी कंट्रोल है, मेड इन अर्जेंटीना।